दो भी नहीं बजे आपको, एक मसर बोल ही रखना, एक मसर बोल। जो आपने वीडियो भेजी थी उसकी जो है मैं सिमुलेट कर रहा हूँ मशीन में, एक मशीन में, ठीक है। वो एक्चुअली जो क्लच असेंबली का लीवर है ना, उसको उसकी वजह से आता है। ये देखिए अभी जो एक्चुअल पोजीशन है ये है, ये अभी एक्चुअल पोजीशन पे कर रहा हूँ, ये यहाँ पे टच हो गया है, ठीक है। ये पूरा का पूरा उसको दांतों के बीच में फंस गया है गियर के। और अगर जो ये अभी हटाओ इसको, ये थोड़ा सा टच करके रखो, ये अगर जो इस कंडीशन में रहेगा ना, और टच करो और करो और करो। अब चलाओ स्पिन, लीवर, हाँ लीवर अगर जो उस पे गरारी पे टच करेगा तो ये इस तरह की नॉइज आती है। ये लीवर है, लीवर इस जो नॉइज आपने भेजी है ना सर, ये वाली पोजीशन होगी और स्पिनिंग होती रहेगी, तो ये दोनों आपस में टच करते हैं, इसकी वजह से वो नॉइज आती है। तो हमें क्या करना है, ये अंदर अंदर इस पोजीशन में, दिस इज द राइट पोजीशन, इस पोजीशन में होना चाहिए। और इस पोजीशन में करने के लिए ये वाला जो लीवर है ना, ये वाला जो रेड लगा है, इसको थोड़ा अंदर की तरफ दबाना पड़ेगा, ये इस पोजीशन। अगर जो ये बाहर आ जाएगा, बाहर यहाँ पे टच करेगा, बिल्कुल किनारे की तरफ होगा ना, तो इसमें लीवर जो है बाहर आ जाए, ये वाला लीवर इससे टच है। तो हमें इसको थोड़ा बेंड करना है, इस वाले लीवर को अंदर की तरफ, बाहर की तरफ नहीं, अंदर की तरफ थोड़ा सा इसको बेंड करना है प्लायर से, तो वो लीवर की पोजीशन सही आ जाए। थैंक यू।